जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये जो सेटअप है ये हमारा नॉर गेट का है। ये देखेंगे आप, ये और गेट है और गेट की आउटपुट पर ये जो इनपुट है ये नोट की इनपुट से अटैच है। ये देखिए, ये जो वायर है ये वाली वायर, ये वायर कहाँ से अटैच है? ये नोट गेट है, नोट की इनपुट से। और ये नोट की आउटपुट पे हमारी रेड वाली एलईडी अटैच है। ठीक है, ये रेड वाली एलईडी जब ऑन है तो ये और के आउटपुट में जिस वक्त हमारे पास ज़ीरो होगा तो नोर के आउटपुट में, यानी नोर एंड नोर प्लस नॉट। ठीक है, ये नोर का सिंबल है। बेसिकली हमारे पास अगर और गेट है और गेट के आगे हमने नॉट गेट लगा दिया है तो ये कॉम्बिनेशन हमारा नॉर गेट बनेगा। जैसे इनपुट में ए है, आउटपुट में बी है, तो इसका जो कॉम्बिनेशन है वो ए प्लस बी देगा। लेकिन यहाँ पर जो आउटपुट है वो ए प्लस बी का बार हो जाएगी। ये मैंने इसके लिहाज से टेबल लिखा हुआ है, यानी इनपुट में ज़ीरो, ए ज़ीरो है, बी ज़ीरो है, देन आउटपुट में हमारे पास यहाँ पर वन आएगा। तो ये देखें, इस वक्त ये भी हवा में है यानी कि ज़ीरो, लो वोल्टेज पे, और ये जो बी है ये भी ज़ीरो है। तो ये चूँकि दोनों ज़ीरो हैं तो इसलिए आउटपुट में जो मेरे पास यहाँ पे बल्ब है ये ऑन है, ये वन को शो कर रहा है। तो ये हमारी फर्स्ट कंडीशन अभी शुरू में ही वेरीफाई हो गई। सेकेंड कंडीशन में मैंने ए को वन करना है और बी को ज़ीरो। तो ये मैंने ए को पकड़ा और ये बी वायर, तो ए वायर को मैंने इधर पॉजिटिव पे किया और बी को ज़ीरो पर। तो आउटपुट में आपको नज़र आ रहा होगा ये जो ये रेड वाली एलईडी है, इसको आपने देखना है, ए को वन, बी को ज़ीरो। ठीक है, अगर मैं इसमें इंसर्ट कर दूं फर्स्ट कंडीशन, ज़रा आपको क्लोज करके दिखा दूं कि मैं ए को ज़रा परमानेंटली इसमें इंसर्ट कर देती हूँ। ये ए मेरे पास वन हो गया और ये बी मेरे पास ज़ीरो हो गया। अगर आप ये देखें, ये ए वन और बी ज़ीरो करने के बाद, ए वन और बी ज़ीरो करने के बाद जो और की आउटपुट है वो मेरे पास वन है, लेकिन और की जो आउटपुट है वो नोट की इनपुट से भी अटैच है। तो नोट की इनपुट में खुद ब खुद क्या हो गया, ये ज़ीरो हो गया। ठीक हो गया, यानी जब जब और की आउटपुट में वन होगा तब तब नोट की आउटपुट में ज़ीरो आएगा। ठीक है, अब ये मैंने फर्स्ट कंडीशन देखी, वन ए इज़ वन, बी ज़ीरो, देन आउटपुट इज़ ज़ीरो। अब नेक्स्ट कंडीशन हम करते हैं वेरीफाई। ये देखें, इसको निकालते ही, तारों को ज़ीरो ज़ीरो करते ही ये ए और बी इस वक्त ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो हैं, यानी कि हवा में है। तो ये नोट की आउटपुट पे वन है, यानी कि नोर। थर्ड कंडीशन, ए इज़ ज़ीरो, बी इज़ वन। तो ये मेरा ए है और ये मेरा बी है। तो ए को मैंने कर दिया ज़ीरो पर और बी को वन पर। ठीक है, ये ए ज़ीरो, बी वन, ये देखें, और की आउटपुट पे रेड एलईडी ऑन है लेकिन नोट की आउटपुट की एलईडी ऑफ हो गई। ये देखिए, मैं आपको रिवर्स करके दिखाती हूँ, बी ज़ीरो, ए इज़ वन, तब भी यही हुआ था। और लास्ट कंडीशन के दोनों को मैंने वन वन कर दिया, ए भी वन है, बी भी वन है, वन वन, देन आउटपुट इज़ ज़ीरो। तो ये हमारा नोट गेट वेरीफाई हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं अपने नैंड गेट की तरफ। ये नैंड गेट है और अब नैंड गेट का अगर हम टेबल देखें तो नैंड में मल्टीप्लिकेशन होती है और कब कब वन होगा, व्हेन ए इज़ ज़ीरो, बी इज़ ज़ीरो, देन आउटपुट इज़ वन। अब यहाँ पे देखिए, ये मेरे पास दो इनपुट हैं, ये इनपुट ए है और ये इनपुट बी है। अभी दोनों जो हैं चूँकि ज़ीरो हैं और दोनों जब ज़ीरो होंगे तो आउटपुट में भी ज़ीरो होगा। ये एंड गेट जो है, इसका मैं सिंबल के साथ अगर हम इसका देखें, एंड के आगे अगर हम नॉट लगा देते हैं तो ये हमारा कौन सा गेट बन जाएगा, ये हमारा नैंड गेट बनेगा। ये ए है, ये बी है, तो एंड की आउटपुट होगी ए डॉट बी, लेकिन चूंकि आगे नॉट गेट लग गया है तो आउटपुट हो जाएगी ए डॉट बी का बार। ठीक हो गया। अच्छा, अब इसकी कंडीशंस वेरीफाई करते हैं। पहले ये दोनों ज़रा आ जाएं सर्किट में। ठीक है, थोड़ा सा इसको देखते हैं। अच्छा, ये ए और बी दोनों ज़ीरो हैं। ठीक है, तो एंड की आउटपुट में ज़ीरो है बट नोट के आउटपुट में वन है, यानी ये नैंड बन गया। अब तो व्हेन ए इज़ ज़ीरो, बी इज़ ज़ीरो, देन आउटपुट इज़ वन। ये फर्स्ट कंडीशन होगी। सेकंड कंडीशन, ए इज़ वन, बी इज़ ज़ीरो। ए को मैंने वन करना है और बी को ज़ीरो करना है। ये देखिए, ये मेरे इस हाथ में ए है, ये लिखा हुआ है ना ए, और ये लिखा हुआ है बी। बी ज़रा दूसरी साइड पे करके लिखा हुआ है। तो मैं ए को करने लगी हूँ वन
और B को मैं करने लगी हूँ 0। ठीक है, मैं पीछे से करके दिखाती हूँ, A 1 और B 0। एंड के आउटपुट में 0 है, ठीक है, इसलिए नैंड के आउटपुट में 1 है। अब इसको इन्वर्स कर लेते हैं। अब मैं B को 1 कर रही हूँ और A को 0, तो B को मैंने ये पॉजिटिव पे टच किया और A को नेगेटिव पे। अभी भी देखें, एंड के आउटपुट में 0 ही है और नॉट के आउटपुट में 1 है। अब मैं इन दोनों को पकड़ के 1 कर रही हूँ। ये लास्ट कंडीशन 0 1 1, यानी ये 1 ही आ रहा है। अब क्या होगा, अब मैं दोनों को 1 करूँगी तो यहाँ पर तो आउटपुट में 1 आएगा, लेकिन नोट, ये देखिए नोट मैंने अटैच किया हुआ है, इसकी आउटपुट के साथ नोट की इनपुट अटैच है। ये देखिए ये नोट है, नोट की इनपुट कहाँ से अटैच है, और की आउटपुट के साथ। तो अब आप देखें इस एलईडी को, जब मैं दोनों 1 करने लगी हूँ, ये मैंने दोनों को पकड़ा, दोनों को पकड़ के इधर पॉजिटिव के साथ अटैच किया, तो आप देख रहे हैं एंड के आउटपुट पे 1 है, लेकिन एंड प्लस नॉट यानी नाइन्ड के आउटपुट पे क्या हो गया, 0। तो ये लास्ट कंडीशन भी वेरीफाई होगी कि 1A इज़ 1 एंड B इज़ ऑल्सो 1, देन आउटपुट इज़ 0। इस आउटपुट को हमने देखना है। ठीक है, अच्छा ये हमारा नैंड गेट हो गया। आगे हमारे पास 2 अलार्म्स हैं, एक हमारे पास है ये फायर अलार्म और एक हमारे पास है ये बर्गलर अलार्म। अच्छा जी, फायर अलार्म में हमारे पास यहाँ पे ये देखिएगा, ये है स्मोक सेंसर और दूसरा हमारे पास है हीट सेंसर। अच्छा जी, अब फायर अलार्म को देख लेते हैं, बर्गलर अलार्म पहले देख लेते हैं। बर्गलर अलार्म की जो हमारे पास कनेक्शन है वो किस तरीके से है कि यहाँ पर 2 कीज़ हैं, एक की A है और एक की B है। इसके साथ ही बजर अटैच है, 1 किलो ओम की रेजिस्टेंस है और ये बैटरी है। ये सब कुछ ये देखिए ये इधर हमारे पास बर्गलर अलार्म में मौजूद है। ठीक है, ये बर्गलर अलार्म में ये IC लगा हुआ है, ये 2 हमारे पास नैंड गेट लगे हुए हैं, ये की B है, ये की A है और ये हमारे पास रेजिस्टेंसेस हैं। तो बेसिकली ये सेंसर है, इस वक्त ये जो सेंसर है हमारा प्रेशर सेंसर है, यानी कि यहाँ पर चोर चलता हुआ आया, जैसे ही उसका स्विच के ऊपर पाँव आएगा तो अलार्म साउंड करना शुरू हो जाएगा और जैसे हम इस की को क्लोज़ करते हैं तो ये अलार्म रुक जाएगा। यानी समझ लें कि ये हमारा एक छत हो गई या सहन हो गया या कोर्टयार्ड हो गया, ये पूरे कोर्टयार्ड पे कहीं पे भी प्रेशर आएगा तो अलार्म साउंड करना शुरू हो जाएगा। ये बज़र है। ठीक है, जैसे ये चोर आया, इसने आते ही उसका उस जगह पे पाँव आया तो बज़र ऑन हो जाएगा और यहाँ से हम इसको ऑफ़ कर देते हैं। ये छोटा सा लैब के लिए सेटअप है, इसमें सेंसर बहुत तरह के हो सकते हैं, ये आपकी चॉइस के मुताबिक। आजकल ये गाड़ियों में बहुत यूज़ होता है, वाइब्रेशन सेंसर इसकी जगह लगा होता है। जो भी सेंसर लगा होगा, जब भी वो एक्टिवेट होगा तो बज़र साउंड करना शुरू हो जाएगा। अच्छा जी, ये हमारा सा बर्गलर अलार्म। चौथा सेटअप जो हम देख रहे हैं वो हमारे पास है फायर अलार्म का। ये फायर अलार्म का देखिएगा सेटअप, इसमें ये हमारे पास थर्मल स्विच है। थर्मल स्विच यानी हीट करेंगे हम किसी चीज़ को, जैसे वो हीट अप होगी चीज़ तो यहाँ से सिग्नल जाएगा और बज़र ऑन हो जाएगा। अब ये जो सेटअप है हमारे पास इधर नोट गेट के लिए, इस सेटअप में जो हमारे पास लगी हुई है वो एक ये जो चीज़ है ये हमारे पास हीट सेंसर है। ठीक है, यानी कि थर्मल सेंसर है। इसको जैसे ही हम हीट अप करेंगे तो बज़र साउंड करना शुरू हो जाएगा और ख़ुद ही से कूलिंग इफेक्ट जब होगा तो वो खुद ब खुद जो है वो रुक भी जाएगा। तो उसको हीट अप करने के लिए हम यहाँ पे मैच बॉक्स से इसको हीट अप करेंगे। ये इसको हीट अप किया, जैसे ये हीट अप हुआ तो अलार्म साउंड करना शुरू हो गया। ठीक है, और ये कब रुकेगा अलार्म, ये उस वक्त रुकेगा अलार्म जिस वक्त ये खुद ब खुद कूल होगा। जैसे ही ये कूल डाउन हो जाएगा तो अलार्म खुद ब खुद रुक जाएगा। ठीक है, हम इसको बंद करके भी रोक सकते हैं, लेकिन इसके कूल डाउन होने का इंतज़ार करते हैं। जैसे ही ये कूल डाउन होगा, अभी इतना गर्म है कि हम इसको हाथ भी नहीं लगा सकते, तो जैसे ही ये कूल डाउन होगा तो ये खुद ब खुद बंद हो जाएगा। ये अमूमन किचन में इंस्टॉल किया जाता है। तो आज आपने देखा कि किस तरीके से हम डिफरेंट गेट्स यूज़ करके हम आगे उसको अपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑटोमेटिक स्विचिंग पे भी यूज़ कर सकते हैं।